आज हम बनाने जा रहे हैं हरमन कार्डन। ये इसका मॉडल नंबर आप देख सकते हो AVR 137। इसके अंदर प्रॉब्लम क्या है मैं आपको दिखा देता हूँ। प्रॉब्लम जो है सो ऑन किया हमने, ब्लू लाइट आया LED पे पावर के, लेकिन डिस्प्ले पे कुछ नहीं है और ये थोड़ी देर के बाद बंद भी हो जाता है। ये हमारे जिन प्रिय मित्र का है उन्होंने बंद नहीं हुआ, ऑरेंज लाइट हो जाता है थोड़ी देर बाद। हो गया। ये हमारे जो प्रिय मित्र हैं उन्होंने इसका जो DSP बोर्ड है उनके हिसाब से कि ये बहुत रस्टी था, तो उन्होंने इसको खोल करके अच्छे से क्लीन किया है। क्लीन करने के लिए उनका धन्यवाद देना ज़रूरी है क्योंकि बहुत अच्छे से क्लीन किया है उन्होंने। लेकिन प्रॉब्लम पहले भी वही था और अभी भी वही है, उनका कहना है। देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है, क्या इशू है। हम बात कर लेते हैं कुछ कॉमन चीज़ों की। चाहे वो कोई भी पीस हो, कोई भी एम्पलीफायर हो जो 5.1, 6.1 और 7.1 है, और ऐसी प्रॉब्लम आती है कि वो स्टैंड बाई में है, स्टैंड बाई ऑन करने के बाद ऑन नहीं हो पाता है, तो किन किन बातों का हम ध्यान रखेंगे। तो इसमें से जो प्रमुख होते हैं सबसे पहले वो है ये सिस्टम कंट्रोल IC। और ये सिस्टम कंट्रोल IC पे कहाँ पर कितना वोल्टेज आनी चाहिए उन चीज़ों को हम ध्यान देंगे। चाहे वो कोई भी एम्पलीफायर हो, मैं तो हरमन कार्डन बना रहा हूँ तो हरमन कार्डन है, आपके पास अदर कोई दूसरी कंपनी के आते हैं तो आप उस पर ध्यान देना। तो चलिए हम वोल्टेज वाइज इसको ट्रेस करते हैं कि दिक्कत कहाँ पर है। हम आते हैं अभी डायग्राम पे। ये है उस मॉडल का डायग्राम AVR 137। और ये है उसका सिस्टम कंट्रोल IC जिसकी मैं अभी बात कर रहा था। तो सबसे पहले जो है हम ध्यान देंगे कि इसकी जो मेन सप्लाई है जो कि आनी ज़रूरी है, कंपलसरी है, उसके बगैर ये सिस्टम काम नहीं करेगा, वो आ रही है। तो ये है 3.3 VC और ये सप्लाई कहाँ जाती है, पिन नंबर 100। तो हम ध्यान देंगे कि पिन नंबर 100 पे सप्लाई आनी चाहिए। तो हम देख लेते हैं इसका पिन नंबर 100, क्या वहाँ पर पिन नंबर 100 पर सप्लाई है। तो आप देख सकते हो जैसा कि यहाँ पर लिखा है पिन नंबर 100। मैं थोड़ा जूम ऑन करके दिखाता हूँ। थ्री 3.3 वोल्ट, परफेक्ट 3.3 वोल्ट है। फिर हम सेकंड बात कर लेते हैं सप्लाई तो है, और ये भी सप्लाई और भी कुछ पिनों पे जाती है, जैसे कि
64 नंबर पिन पे है। फिर उसके आगे हम आएंगे तो 29 नंबर पिन पर है। फिर उसके आगे जाएंगे तो 24 और 25 पर भी है। ये सारी वोल्टेजेस देख लें, मैंने तो देख ली है। और ये पिन नंबर 3 पर है। अब हम बात करेंगे ये जो है क्रिस्टल 27 मेगाहर्ट्ज़ पिन नंबर 26 और 28 के बीच में लगा हुआ है। इसके ऊपर हम देखते हैं कि ये ऑसिलेशन हो रहा है कि नहीं। दोनों पे ऑलमोस्ट इक्वल आना चाहिए, थोड़ा सा प्लस माइनस, दोनों इक्वल नहीं होना चाहिए, मीन्स कि थोड़ा 19-20 का डिफरेंट होना चाहिए। तो इस पे क्या लिखा है, X702। यहाँ पर भी आप देख सकते हो, लिखा है X702। ये एक साइड का है पिन वोल्टेज 1.7 और दूसरे साइड में भी हम देख लेते हैं। दूसरे साइड पे 3.3 है। जब भी हम इसको ऑन करेंगे तो ये चेंज होना चाहिए। एक मिनट ज़रा आप होल्ड कीजिए, मैं इसको ऑन करके देखता हूँ। मैंने इसको ऑन किया, इसकी लाइट ग्रीन हो गई और ये ऑन करने के बाद ये तुरंत ही जो है हट जाता है। एक मिनट होल्ड कीजिए, मैं आपको दिखाता हूँ। हमने इसको दूसरे साइड पे रखा हुआ है और आप देख सकते हो ये तुरंत हट जाता है। तो वन 1.633, दूसरी तरफ कितना था 1.73। तो जैसा कि मैंने कहा था कि थोड़ा बहुत डिफरेंट रहता है। ठीक है, अभी हम बात कर लेते हैं कि जो कॉमन, जो कोई भी सिस्टम हो, कोई भी एम्पलीफायर हो, उसके लिए हमें और किन किन वोल्टेज का ध्यान रखना चाहिए। जो एक साइड का पिन नंबर 26 है वहाँ पे स्टेबल था 1.7 वोल्ट और दूसरे साइड पे 1.633 था। तो जब हम ऑन करते हैं तब ये ऑसिलेशन काम करता है और उसके बाद जाके ये स्टेबल होता है। ठीक है, अभी हम बात कर लेते हैं दूसरा एक वोल्टेज है जो है पिन नंबर 30। पिन नंबर 30 पे क्या है, रीसेट। ये वोल्टेज कंपलसरी है, ये आना ही चाहिए। तो पिन नंबर 30 को हम देखेंगे अभी। मैं आपको जूम ऑन करके दिखा देता हूँ। यही है रीसेट आईसी जो है, वो यही है जो आपके
स्क्रीन पे दिख रहा है IC87। तो मैं डायरेक्टली आपको दिखा देता हूँ। IC87 रीसेट IC है, लिखा भी है यहाँ पे VD आउट ग्राउंड। तो हम वोल्टेज वाइज देख लेते हैं। जो हर एक एम्पलीफायर में कोई भी हो, यहाँ पे 3.3 आना चाहिए, और ये जो सेंटर है VDD है, ये आना चाहिए। ये IC जो है एक माइक्रो सेकंड के हिसाब से पल्स की तरह काम करता है। सडनली वो एक बार ऑफ करके ऑन करने का काम करता है, जो कुछ माइक्रो सेकंड के लिए होता है। मीटर भी उसको ट्रेस नहीं कर पाते हैं। अगला जो है सप्लाई, हमें किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। जो इसका ये जो है सेक्शन, जो मिनी पावर सप्लाई है छोटा सा, इस सप्लाई के पास एक रिले लगा हुआ है। आपको मैं दिखाता हूँ वो रिले। उस रिले को काम करने के लिए इनसाइड है, इस जगह पे ये जो है उसका रिले है, अंदर की तरफ जहाँ पे ये येलो गम आप देख रहे हो। इस रिले को ऑन करना भी ज़रूरी है। और इस रिले को ऑन करने के लिए किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए, कौन सी सप्लाई आती है जो उस रिले को ऑन करेगी, तो उसकी भी हम बात कर लेते हैं थोड़ा। ये जैसा कि आप देख रहे हो, ये इसका मिनी पावर सप्लाई है। और ये मिनी पावर सप्लाई AC इन, ये एक छोटा सा ट्रांसफार्मर है, जिससे कि ये एक 7805 का IC लगा हुआ है, और यहाँ से स्टैंड बाई 5 वोल्ट जनरेट करता है, जो सिस्टम कंट्रोल को जाता है। और ये है अपना रिले। इस रिले को एक्टिवेट करने के लिए यहाँ पर ये यहाँ पर आप देख सकते हो पावर हाई लिखा हुआ है। तो ये वोल्टेजेस यहाँ आना चाहिए। यहाँ आएगा तो फिर इसको ये ग्राउंड से शॉर्ट करेगा, तब जाके रिले ऑपरेट होगा। और उसके बाद जो है अपना जो सेकंड पावर सप्लाई है, जो बड़ा ट्रांसफार्मर ये वाला आप देख रहे हो, फिर ये आगे सप्लाई जनरेट करेगा। तो अभी हम बात कर लेते हैं कि ये पावर हाई जो है कहाँ पे आता है, कितने नंबर पिन पे आता है। और ये जो है हर एक एम्पलीफायर के ऊपर, कोई भी एम्पलीफायर हो, ये इतना प्रोसेस होता है सिस्टम कंट्रोल या पूरे एम्पलीफायर को ऑन करने के लिए। तो ये है अपना सिस्टम कंट्रोल IC। यहाँ पे हम चेक करेंगे कि पावर हाई जो है वो कहाँ पे आता है, कितने नंबर पिन पर है। तो हम चेक करेंगे अभी। हाँ, ये देख सकते हो आप, यहाँ पे लिखा है पावर हाई, और ये जाती है पिन नंबर 87। पिन नंबर 87 को जाती है ये पावर हाई। इसको थोड़ा सा मैं आपको छोटा करके दिखाता हूँ ताकि आपको जानने में सुविधा हो। ये है पिन नंबर हाई, और ये जाती है पिन नंबर 87 को। तो हम इसमें भी चेक करेंगे कि क्या रिले को ऑन करने के लिए 87 नंबर पिन पे
सप्लाई आ रही है और कितनी आ रही है। तो हम आते हैं पिन नंबर 87 पे, जो कि 76, 76, 77, 78। अरे यार, एक मिनट। जो लास्ट का कोने का पिन आप देख रहे हो, ये पिन नंबर 76 है। तो हम उसको वहाँ से काउंट करेंगे तो वो हो गया 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83। कितना था पिन नंबर अपना? 87 था। तो पिन नंबर 87 था, 87 था। ये बीच में स्ट्रिप लगा हुआ है जिसकी वजह से चेक करने में दिक्कत हो रही है, थोड़ा सा समय दीजिए। 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 87। पिन नंबर 87। ठीक है, पिन नंबर जो है कितना पर हमने 87 पर देखा था। और ये जो 87 है वो कहाँ पर है? ये जो 3 डॉट्स आप देख रहे हो ना, ये जो है, ये एक छोटा डॉट देख रहे हो, ये 85 है, 86, ये 87। तो ये 87 जब हम इसको ऑन करेंगे तो ये आना ही चाहिए। तो प्रॉड को मैं थोड़ी देर के लिए छोड़ देता हूँ और फिर देखते हैं कि वहाँ पर सप्लाई कितनी आती है। और ये जो है दिक्कत हो रहा है यार। ये आप देख सकते हो, हमने ऑन किया था, 3.3 आया था, फिर ये चला गया। अभी स्टेबल है 3.2, फिर चले जाता है। ठीक है, तो दैट मीन्स कहने का मतलब है कि जो सप्लाई रिले को ऑन करने के लिए होनी चाहिए वो आ रही है, लेकिन आगे नहीं बढ़ रही है। और ये जो है ये स्ट्रिप है इसका, यहाँ पर भी आप अगर गौर से देखेंगे तो पावर हाई का ऑप्शन यहाँ पर लिखा हुआ है स्ट्रिप के पास। ठीक है, तो अभी हम इसका बैक पोर्शन ओपन करेंगे और देखेंगे कि दिक्कत क्या है। हमने इसके बैक पोर्शन को थोड़ा सा खोला है जहाँ पे रिले लगा हुआ है, और हमने ये पाया कि इस रिले की जगह पे ऑलरेडी पहले से एक जंपर मारा है किसी ने। और समस्या जो है ये है, ये जो आप डॉट्स देख रहे हो, ये डॉट्स, ये पूरी तरीके से सड़ गया है। ये ट्रैक जो कि रिले को जाता है, और इसकी जो वजह है, ये जो आप देख रहे हो पीछे ब्लैक रबर का एक पैड है, और इसके ऊपर जो आप वाइट डॉट्स देख रहे हो, ये इस कारण हुआ है। अभी हम इसको जो है, एक तो पहले से मारा हुआ है, दूसरे को भी मार के देखेंगे कि क्या इशू है, क्या दिक्कत है, और क्या ये पीस ऑन हो रहा है। हमने इसमें जो दूसरा है, सेकंड जो ट्रैक ओपन दिखा मुझे, हमने वहाँ पे एक वायर लगा करके जंपर मार दिया है। अभी हम ऑन करेंगे, इसको पैक करेंगे, देखेंगे कि क्या अब ये पीस ऑन हो रहा है। हमने इसको पैक कर दिया है, अभी हम इसको ऑन करेंगे। आप जी हाँ, अभी रिले की आवाज़ आई है और ये पीस वर्किंग गुड हो गया है। अभी हम जो है थोड़ा म्यूजिक सुनेंगे, म्यूजिक का आनंद लेंगे इसमें।
कि साउंड भी वर्किंग गुड है या नहीं है। हम प्रॉब्लम कहाँ कहाँ ढूंढते पड़े और कहाँ पे फॉल्ट मिला, समय बहुत व्यतीत हुआ इसमें। जी हाँ, वर्किंग गुड हो गया है और ये बिल्कुल सही है। सिंगल्स का फाइनल राइट। और नेक्स्ट वीक जब हम मिलेंगे तो बात करेंगे एशिया कप के कंक्लूडिंग स्टेज की। आप सुन सकते हैं, एफएम मोड पे हमने रखा है और आवाज़ आ रही है। उसकी खास बात करेंगे और 2023 की बात। अभी हम बाकी के स्पीकर भी देख लेते हैं, ये भी है वर्किंग गुड है, बस अब आपको इसमें भी आवाज़ है, पॉइंट मैं हूं, इसमें भी है, कीप प्लेइंग। इसमें भी है। वर्किंग गुड हो गया है। पीस रेडी है।